आज यह इम्पाला का बहुत ही पूरा दिन रहा है। एक तरफ तो पीछे जंगली कुत्ते पड़े थे, दूसरी तरफ अपनी जान बचाने के लिए वो पानी में कूद जाता है, मगर पानी में भी उसका नसीब खराब रहता है। वहाँ पर हिप्पोपोटामस आ जाता है, तो क्या वो अपनी जान बचा पाएगा?